Good afternoon, all of you. Today we are going to start another topic of physics, class 10th. It's resistors in series or parallel. But first we have to understand about the resistance and their properties. Next is, in this topic we will learn about what happened to the value of current when the number of resistors are connected in series or in parallel combination, and what would be their equivalent resistances. Okay, equivalent resistance means the total resistance of the circuit. There are many resistors are used in circuit. We can see in this picture. So there are many different type of circuit available in market, like according to their availability. So there are many applications of different circuits, but the resistance is most important component of any electronic item. Let us try to understand these with the help of following activities, like this Ohm's law. So in Ohm's law we know that the resistor connected across the battery. In last class, in previous class, we have to understand how the simple circuit is connected. The positive terminal of battery connected with the ammeter, then resistance and current goes from ammeter and voltmeter, but the voltmeter always connected across the resistor. So resistor ke across connect karne se fayda kya hai? Theek hai, the voltmeter always connected parallel to any load or resistor. So isse hota kya hai, jo humko ye relation hai resistance, to hume malum hai resistance ki jo value hai na, wo V aur I pe depend karti hai. To hum iske bare mein pehle padh chuke hain. Theek, baat karte hain is aage. In this section we will learn about another thing, that is there are two type of circuit, है ना. तो resistance के दो तरीके के circuit होते हैं, है ना. तो एक होता है series circuit और एक होता है parallel circuit. तो इनके combination से ही हम depend में बात करते हैं कि इनके combination से होगा क्या. We have noticed that how the current through conductor is depend, है ना. तो वो resistance पे depend करता है, मगर potential पे भी depend करता है. Potential difference across the resistor. तो ये resistors के across पे भी depend करता है कि कितना voltage आया. तो इसलिए हम voltmeter को लगाते हैं इस तरीके से, है ना. ये वाला circuit अलग है क्योंकि ये parallel circuit है, और इन वाले circuit को हमने बोला है series circuit. तो there are two method of joining the resistor together. One is series and another is parallel combination. तो ये दो तरीके के combination से हम जिनका use करते हैं generally. ठीक, तो next है इसी को और अच्छे से समझते हैं ये होते क्या हैं. तो in this circuit you can see, series circuit में हम सबसे पहले बात करते हैं. तो series circuit में है क्या, हमारे पास एक battery दी हुई है, है ना. तो cell का जो positive terminal है और एक negative terminal है, तो बहुत सारे cells लिए हैं और इसको बोलेंगे battery. तो एक सर हमारे पास एक source है. तो यहाँ पर हमारे पास source है जो DC source है. कैसा source है? DC source है क्योंकि ये battery है, है ना. इन दिस सर्किट डायग्राम, तो जो हमारे पास बैटरी है उसका पॉजिटिव टर्मिनल से करंट निकला, ये जा रहा है आई, और ये पहुंचा पॉजिटिव टर्मिनल एमिटर के, और नेगेटिव से निकला और ये कहाँ पहुंच गया, एक्स पे पहुंच गया. तो करंट पहुंच गया एक्स पे, तो एक्स पॉइंट पे पहुंचा, तो करंट के पास अब दो ऑप्शन है, है ना. कुछ करंट तो जो है वो यहाँ वोल्ट मीटर से जाना चाहेगा, और कुछ करंट जो है रजिस्टर में से होकर जाना चाहेगा, है ना. मगर वोल्ट मीटर की प्रॉपर्टी है वो तो करंट मेजर नहीं करता, वो मेजर करता है पोटेंशियल डिफरेंस इन वोल्ट में, है ना. तो पोटेंशियल डिफरेंस पता करता है किसमें, वोल्ट में. तो ये वोल्टेज पता करेगा. तो करंट कहाँ से जाएगा, R1 में से जाएगा, R2 से जाएगा, फिर R3 से जाएगा, और फिर वापस आ जाएगा, है ना. की से वापस करंट आ जाएगा नेगेटिव में. तो सीरीज सर्किट में होता क्या है, करंट जो फ्लो होता है वो फ्लो होता है सारे रजिस्टर में से होकर जाता है, है ना. तो जैसे ये घर है R1, ये दूसरा घर है R2, ये है तीसरे का घर R3, मगर ये कैसे थे, एक ही लाइन में थे. तो जो भी आया वो इधर इससे घर में से होकर गया, फिर इस वाले घर में से होकर गया, फिर इधर वाले घर में से होकर गया, है ना. तो उसको सब घर में से जाने का मौका मिला. मगर पैरेलल कॉम्बिनेशन में ऐसा नहीं है. यहाँ पे रजिस्टर कैसे लगे हुए हैं, रजिस्टर्स को लगाया है पैरेलल कॉम्बिनेशन में, है ना. मगर पैरेलल किसके, बैटरी के. तो देखेंगे तो यहाँ से देखो बैटरी पे से चले और कहाँ पहुँचे, एक्स पॉइंट पे. एक्स पॉइंट पे पहुँचने के बाद क्या हो गया, स्प्लिट हो गया करंट जो है यहाँ पर, स्प्लिट हो गया. यहाँ पे स्प्लिट नहीं हो पाया था, यहाँ पे करंट क्या हो गया, उसको अलग अलग ब्रांचेस में स्प्लिट हो गया. अब यहाँ पे मिला हमको R1, R2, R3, तो इन रजिस्टर में से गया और फिर वापस क्या हुआ, वाई जगह, वाई पॉइंट पर क्या हुआ, सारे करंट फिर से इकट्ठा हो गए, है ना. तो सब क्या हुआ, असेंबल हुए इसी पॉइंट पर, और फिर करंट पहुँचा कहाँ से, यहाँ से गया एमीटर में गया, और ये पहुँच गया वापस बैटरी के टर्मिनल, नेगेटिव टर्मिनल पे. तो पॉजिटिव टर्मिनल से निकला और नेगेटिव टर्मिनल में ये वापस आ गया. तो पैरेलल कॉम्बिनेशन जो है वो हमेशा इस तरीके से मिलेंगे हमको. तो इनमें भी वोल्टेज, वोल्टमीटर लगा, मगर कैसे है, रेजिस्टेंस के अक्रॉस ही लगा है, है ना. यहाँ पे सारे रेजिस्टेंस के अक्रॉस लगा हुआ है, यहाँ पे भी सारे रेजिस्टेंस के अक्रॉस में लगा हुआ है, मगर यहाँ पे कैसे है, पैरेलल कॉम्बिनेशन है, और यहाँ पर कैसा था, सीरीज में है. तो इस तरीके के कॉम्बिनेशन को बोलते हैं सीरीज सर्किट, और इस तरीके के कॉम्बिनेशन बोलते हैं पैरेलल कॉम्बिनेशन, है ना. आगे चले इसमें.
तो वी कैन अंडरस्टैंड मोर. डीसी सप्लाई है हमारे पास, पॉजिटिव टर्मिनल है बैटरी का, तो यहाँ देख सकते हैं. तो पॉजिटिव टर्मिनल से करंट निकला और कहाँ गया, पहले बल्ब में गया, क्योंकि बल्ब भी हमारे लिए हमने पढ़ा था कि रजिस्टर है, ठीक है. जिग-जैग से इसका जो फिलामेंट है उसको शो किया हुआ है, तो ये रजिस्टर को शो कर रहा है. तो यहाँ पर करंट निकला और कहाँ गया, पॉजिटिव टर्मिनल से निकल के कहाँ गया, पहले वाले बल्ब में गया और दूसरे बल्ब यानी कि आर वन रजिस्टेंस में गया. फिर क्या हुआ, दूसरे रजिस्टेंस में गया यानी कि आर टू रजिस्टेंस में गया. फिर उसके बाद कहाँ गया, आर थ्री रजिस्टेंस में गया और करंट वापस कहाँ गया, नेगेटिव टर्मिनल बैटरी के, है ना. तो करंट इस तरीके से पॉजिटिव से निकल के सारे रेजिस्टेंस में से गया. तो इस तरीके का कॉम्बिनेशन को क्या बोलेंगे हम, सीरीज सर्किट. और पैरेलल सर्किट कैसा होंगे, पैरेलल सर्किट में हम इसको बोलेंगे कि करंट तो निकला पॉजिटिव टर्मिनल से, हमने क्या किया, एक टर्मिनल को इस तरीके से कनेक्ट किया यानी कि करंट आ गया, इसमें से गया पहले बल्ब से, दूसरे को इसके साथ पैरेलल में कनेक्ट किया हुआ है, है ना, तीसरे को इसके साथ पैरेलल में कनेक्ट किया हुआ है. तो ये सारे क्या हुए, आर वन आर टू आर थ्री कैसे हैं, आपस में पैरेलल में अक्रॉस टू बैटरी. तो बैटरी के अक्रॉस में ये पैरेलल में है, है ना. यहाँ पर ये क्या है, ये सब बैटरी के साथ में है मगर कैसे हैं, इस सीरीज में हैं, और ये कैसे हैं, पैरेलल में हैं. तो इस तरीके के कॉम्बिनेशन को हम पैरेलल कॉम्बिनेशन और सीरीज कॉम्बिनेशन बोलते हैं, ठीक. आज हम पढ़ने वाले सिर्फ सीरीज रेजिस्टेंस के बारे में. इसको पढ़ा क्यों जाता है और इससे हमको फ़ायदा क्या है, पढ़ने के फ़ायदे हैं. पहली चीज़, हमको मालूम चलता है कि रेजिस्टेंस को अगर हम सीरीज में लगाते हैं तो वो ऐड होते हैं, है ना. फिर से रिपीट कर रहा हूँ, अगर हम रेजिस्टेंस को R1, R2, R3 रेजिस्टेंस को हम अगर लगाते हैं किसी सर्किट में सीरीज में, है ना, किसमें लगाते हैं, सीरीज कनेक्शन करते हैं, तो इनमें क्या होता है, ये रेजिस्टेंस ऐड होते हैं यानी कि R1 प्लस R2 प्लस R3, है ना. तो हमको क्या मिलेगा, टोटल रेजिस्टेंस मिल जाएगा. टोटल रेजिस्टेंस को यहाँ पर फिर यहाँ बोलेंगे इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, है ना, इफेक्टिव रेजिस्टेंस और इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस. तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस का मतलब होता है टोटल रेजिस्टेंस ऑफ सर्किट. इस पूरे सर्किट में रेजिस्टेंस कैसा है, R1 प्लस R2 प्लस R3, तो उसको बोला हमने इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस. तो सीरीज वाला कैसा होता है, सिंगल पाथ होता है यानी कि करंट फ्लो होगा सिंगल पाथ से, सब में से फ्लो होता हुआ जाएगा. मगर इसकी कुछ और भी प्रॉपर्टीज़ हैं, है ना. पहली प्रॉपर्टी है रेजिस्टेंस तो है वो तो ऐड होंगे, ठीक. मगर क्या होगा, जो टोटल V है, वैल्यू ऑफ टोटल V क्या हुई, यहाँ पर कुछ ड्रॉप होगा, कुछ यहाँ पर खर्च हो गया, कुछ यहाँ पर खर्च हो गया, कुछ यहाँ पर खर्च हो गया, तो हम इसे बोलेंगे वोल्टेज ड्रॉप, ठीक. तो वोल्टेज का ड्रॉप सीरीज में हुआ अलग अलग. तो टोटल V कितने कितना खर्च किया, V1 है ना प्लस V2 और प्लस V3. तो अगर कितना ड्रॉप हुआ, जितना लेकर गया था V लेकर गया था और उतना ही खर्च हुआ, तो क्या बोलेंगे हम, V इज इक्वल्स टू V1 प्लस V2 प्लस V3. तो टोटल वोल्टेज इस सर्किट के अंदर कितना यूज़ हुआ, ये हुआ, है ना, या कितना दिया उतना ही यूज़ हुआ. तो V दिया और V1 V2 प्लस V3 यही यूज़ हो पाया. तो रेजिस्टेंस कैसे होते हैं ऐड, और वोल्टेज भी कैसे हो जाएंगे, सीरीज में ऐड हो जाएंगे, है ना. आगे चलें, ठीक. दिस इज सीरीज सर्किट. और हम देखते हैं यहाँ पर दिया हुआ हमको डीसी सोर्स के साथ, तो क्या एसी सोर्स में भी होता है, तो आंसर है डीसी सोर्स में भी इसी तरीके से कनेक्ट करते हैं बल्ब को. और अगर एसी की बात करें तो एसी में हमारे घर में भी अगर हम देखते हैं तो इस तरीके के होते हैं, मगर हमारे घर में हम पैरेलल कॉम्बिनेशन यूज़ करते हैं. आगे हम पढ़ेंगे जो पैरेलल कॉम्बिनेशन क्यों यूज़ करते हैं, वाई वी प्रेफर पैरेलल कॉम्बिनेशन इन डोमेस्टिक सर्किट, तो इसके लिए हम पढ़ेंगे. मगर बात करते हैं सीरीज सर्किट में होता है तो कुछ, अगर हमारे पास सीरीज में तो वो कैसा दिखेगा, तो हमें मालूम है दो हमारे पास होते हैं, फेस और न्यूट्रल होता है. घर में फेस से करंट आता है और सभी सर्किट में से होकर जा रहा है यहाँ पर, और ये क्या हुआ, इसका न्यूट्रल वापस चला गया, नेगेटिव टर्मिनल में कनेक्ट हो गया. तो इस तरीके से ये सीरीज कॉम्बिनेशन हुआ, क्योंकि यहाँ पे बल्ब जो है वो R1 है, R2 है और R3 है. तो अगर मैं टोटल रेजिस्टेंस की बात करूँ तो इन सबको ऐड कर लेंगे तो हमको मिल जाएगा इफेक्टिव रेजिस्टेंस, है ना. तो लिखूंगा आर ई क्यू. तो बात करते हैं, अभी हमने जो पढ़ा उसके बारे में फिर से रिवाइज कर लेते हैं. इन रजिस्टर कनेक्टेड इन सीरीज द इक्विवेलेंट रेजिस्टेंसेस इज द सम ऑफ इंडिविजुअल रेजिस्टेंस. तो जितने भी रेजिस्टेंस होते हैं उनको हम सिर्फ, अगर हम बोलेंगे इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना होता है, तो ये हमें हमेशा याद रहना चाहिए. सीरीज में कैसा होता है, रेजिस्टेंस सब ऐड होते हैं. और वोल्टेज कैसा होता है, वोल्टेज भी ऐड होता है, यानी कि ये वोल्टेज ड्रॉप को हम सबको वोल्टेज ड्रॉप जो है उसको ऐड कर लेंगे. तो हमने जितना सप्लाई वोल्टेज दिया और कितना ड्रॉप हुआ, तो यहाँ पे हमने तीन रेजिस्टेंस लिया है, आर वन आर टू आर थ्री. तो हमने लिया है वोल्टेज ड्रॉप कितना हुआ, वी वन वी टू वी थ्री, है ना. अगर हम इसके अंदर बोल दें एक रेजिस्टेंस और ऐड कर देते हैं, सर्किट ऐसा हो जाएगा, ये हो जाएगा आर फोर. तो यहाँ भी क्या हो जाएगा, एक रेजिस्टेंस ऐड हो जाएगा आर फोर, और वोल्टेज भी कितना हो जाएगा, एक वी फोर और ऐड करना पड़ेगा, है ना. तो वोल्टेज ड्रॉप जो है वो वी फोर हो जाएगा. तो ये एक बेसिक सी चीज़ है. अब इस पूरे सर्किट को, इतने सारे रेजिस्टेंस को तो हम एक साथ पढ़ नहीं सकते, तो हम क्या बना लेते हैं, उसका एक छोटा सा सर्किट बना लेते हैं इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस. तो जो भी वैल्यू आएगी वो होगी आर ई क्यू. तो कितने रेजिस्टेंस लगे हैं उन सबको हम वो एक ही छोटे में से लिख सकते हैं, एक रेजिस्टेंस बना के और एक वोल्टेज लिख के, है ना. तो बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से बल्ब जो भी लगे हुए हैं वो कैसे लगे हुए हैं, इसमें सीरीज में, और उसका इक्विवेलेंट सर्किट इस तरीके से हम शो करते हैं, ठीक.
तो बुक के अंदर एक छोटा सा एक क्वेश्चन दिया हुआ है समझने के लिए कि आपको कंसेप्ट क्लियर है कि नहीं, रेजिस्टेंस का मतलब आपके लिए सिर्फ यही तो नहीं है। इसलिए उसने एक क्वेश्चन दिया है जिसमें एक बल्ब भी बना है और हमने पढ़ा है कि इलेक्ट्रिक बल्ब जो है वो भी एक रेजिस्टेंस ही है, ठीक है, अगर किसी सर्किट के अंदर वो है। तो हम यहाँ मान लेते हैं इसका जो फिलामेंट है वो रेजिस्टेंस है, ठीक है। क्वेश्चन दिया है एन इलेक्ट्रिक लैम्प दोस रेजिस्टेंस इज 20 ओम, ठीक है। तो यहाँ पे हमको दिया हुआ है गिवन 20 ओम एंड अ कंडक्टर ऑफ 4 ओम रेजिस्टर्स आर कनेक्टेड टू 6 वोल्ट बैटरी। तो यहाँ पे दी हुई है बैटरी, 6 वोल्ट की बैटरी दी हुई है, 4 ओम का रेज दिया हुआ है ना, और हमको 20 ओम का बल्ब दिया है। तो उसका जो रेजिस्टेंस है बल्ब का वो दिया है हमको यहाँ पे 20 ओम। तो हम ये मान लेते हैं एक रेजिस्टेंस ये है और एक रेजिस्टेंस ये है, तो ये हो गया मेरे लिए R1 और ये हो गया मेरे पास बल्ब का रेजिस्टेंस R2, ठीक। तो सबसे पहले उसने पूछा है कैलकुलेट फर्स्ट टोटल रेजिस्टेंस ऑफ द सर्किट, टोटल सर्किट के अंदर कितना रेजिस्टेंस है। तो ये दो ही सिर्फ रेजिस्टेंस दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे, तो मैं लिखूंगा आर इक्विवेलेंट इज इक्वल्स टू R1 + R2, है ना। तो ये रेजिस्टेंस तो है नहीं, डायमीटर है, तो रेजिस्टेंस हमको कितने हैं, तो टोटल रेजिस्टेंस कितने हुए सर्किट के अंदर, एक है बल्ब 20 ओम का और दूसरा कितना है 4 ओम का एक रेजिस्टेंस दिया हुआ है, तो यह है 4 ओम। तो टोटल सर्किट में रेजिस्टेंस है 24 ओम, है ना, तो सीरीज में है इसीलिए हमने बोला इसको 24 ओम का इसके अंदर एक सर्किट दिया हुआ है, ठीक, अंडरस्टैंड। तो दूसरी बात करते हैं, क्वेश्चन में सेकंड पूछा हुआ है क्या, करंट पता करना है, करंट थ्रू द सर्किट, है ना, तो करंट कितना फ्लो हो रहा है इस एमीटर में से ये पता करना। अब हमें रेजिस्टेंस मालूम है कि दोनों मिलाकर कितने हो गए हैं, दोनों मिलाकर रेजिस्टेंस हो गया है, टोटल इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है 24, है ना। तो टोटल इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हो गया हमारे पास आर इक्विवेलेंट इक्वल्स टू 24 ओम, है ना। तो यूनिट लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये हमको गिवन है अब क्योंकि हमने अभी पता किया। सेकंड हमें पता करना है कि करंट कितना होगा, अप्लाई ओम्स लॉ, ओम्स लॉ स्टेट्स दैट बी इज इक्वल्स टू IR। तो ये हो गया मेरे पास, तो वोल्टेज मुझे मालूम है कितना दिया हुआ है, क्वेश्चन में दिया हुआ है 6 वोल्ट, तो मैं यहाँ लिखूंगा इस तरफ वोल्टेज 6, करंट मुझे पता नहीं है और अभी हमने पता किया 24 ओम रेजिस्टेंस, तो लिखूंगा इधर 24 ओम का रेजिस्टेंस, तो करंट मिल जाएगा, करंट इज इक्वल्स टू कितना हो गया मेरे पास 6/24 ओम, है ना। तो ये कितना बन गया मेरे पास, यूनिट बनी इसकी एम्पियर, इसको लिखूंगा एम्पियर में, तो 6/4, तो और छोटा करके भी लिख सकते हैं इसको, सॉल्व भी कर सकते हैं डेसिमल में, तो ये मेरे पास हो गया 3/12 और ये हो गया 1/4, ठीक है। तो ये मेरे पास इसका सोल्यूशन हो गया, ठीक। तो एक और चीज़ पूछी हुई है क्वेश्चन के अंदर, सी पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस द लैम्प, सिर्फ मुझे लैम्प और एंड कंडक्टर, तो हमको इसके बीच में और इसके बीच में पूछा हुआ है कि कितना है, रजिस्टर नहीं कंडक्टर पूछा है ना, तो टोटल कंडक्टर मतलब ये पूरा है, कंडक्टर के बीच में तो जो करंट है वो कुछ भी नहीं होता, यहाँ पे करंट की वैल्यू वही होगी जो टोटल वैल्यू होगी, है ना। तो सिर्फ उसने पूछा है पोटेंशियल अक्रॉस द लैम्प, पहले पता कर लेते हैं, तो लैम्प के अक्रॉस में कितना होगा रेजिस्टेंस, है ना, तो लैम्प के अक्रॉस में कितना होगा, सिर्फ लैम्प ये है तो मैं इसको नाम दे देता हूँ V1 और इसमें जो ड्रॉप होने वाला है उसको बोल देता हूँ V2, तो इस टर्मिनल के बीच में V1 V2 और इन दोनों के बीच में जो होगा वो होगा V1, और मुझे मालूम है ये V1 और V2 की वैल्यू किस पे डिपेंड करती है, टोटल वोल्टेज पे, टोटल वोल्टेज दिया हुआ है 6 वोल्ट, है ना, तो इस पे डिपेंड करती है। अभी मैंने टोटल करंट निकाला, तो करंट की वैल्यू तो मुझे मालूम है और रेजिस्टेंस की वैल्यू भी मुझे मालूम है, तो सिर्फ मुझे पता करना था V1 में कितना वोल्टेज ड्रॉप हुआ, है ना। तो सिंपल सी क्वेश्चन है, तो हम इसमें बात कर लेते हैं कि जो करंट है वो तो है, इसको मैं V1 और V2 को इस तरीके से भी लिख सकता हूँ, करंट दोनों में सेम है, तो ये हो गया करंट, ठीक, 4 प्लस इसका रेजिस्टेंस कितना है 20 ओम, ठीक, टोटल रेजिस्टेंस कितना हो गया 6, ठीक। ऐसा क्यों लिखा, तो आंसर है ये, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, जो करंट है वो है I, किसमें से फ्लो हो रहा है I1, यानी कि ये V1 है पूरा, और दूसरा क्या है I, करंट सेम है, किससे फ्लो हो रहा है I2, तो ओम्स लॉ के हिसाब से ये बना मेरे लिए V1 और ये क्या है मेरे लिए V2, है ना, इसलिए मैंने इस टर्म को इस तरीके से लिखा। तो इसमें II जो है वो कॉमन था, तो I को पहले बाहर लिख लिया, ठीक। वी कैन सॉल्व दिस, द करंट जो है हमको मिलेगा पूरे सर्किट के अंदर, अभी अभी हमने निकाला 6/24 था, मुझे सिर्फ उसने पूछा है कि इसके अंदर कितना वोल्टेज ड्रॉप हुआ, तो इसके लिए हम कैसे करेंगे, तो इसके लिए हम करेंगे क्या, हमको करना पड़ेगा इसके लिए, सिर्फ हम बात करते हैं इलेक्ट्रिक बल्ब की, इसी की, तो इसको मैं मान लेता हूँ ये था मेरे लिए V1, तो V1 की वैल्यू होगी करंट की वैल्यू के बराबर, करंट जो इसमें से पास हो रहा है, है ना। तो इसमें ये जो डायग्राम है इसको ये थोड़ा सा गलत है, क्योंकि इस तरीके से नहीं लगा होता है, पॉजिटिव से करंट निकलता है और नेगेटिव उतर जा रहा, तो करंट हमेशा इस तरफ से निकल के इधर आएगा। तो करंट हमको दिया हुआ है क्वेश्चन में, बल्ब का जो वोल्टेज ये है, हमको V1 पता करना है,
करंट आई अभी मैंने पता किया 1/4 और रेजिस्टेंस है इसका बल्ब का 20 ओम। ठीक है, वी कैन फाइंड v1 इज इक्वल्स टू करंट है मेरे पास 1/4 मल्टीप्लाई 20, तो उसको मैं सॉल्व करूंगा तो कितना हो जाएगा, ये बचेगा मेरे पास 5। तो इसमें सिर्फ 5 वोल्ट गया v1 में, तो मुझे मालूम चल गया इसमें जो है वो 5 वोल्ट ही ड्रॉप हुआ। तो इसका मतलब टोटल था 6 और 5 यहाँ पर ड्रॉप हुआ, तो यहाँ पर कितना होना चाहिए 1 वोल्ट। तो जो 4 ओम रेजिस्टेंस है उसमें 1 वोल्ट ड्रॉप हुआ, तो 1+5 ये जो है 1+5 मिलकर बनेगा 6 वोल्ट, है ना। तो यहाँ पर जो ड्रॉप हुआ वो हुआ मेरे पास 1 वोल्ट और यहाँ पर कितना ड्रॉप होने वाला है इस टर्मिनल के बीच में बल्ब के लिए, है ना, अभी मैंने निकाला 5 वोल्ट। तो ये दोनों मिलकर क्या बनाएंगे 6 वोल्ट। तो जितनी ही हमने सप्लाई दी उतनी ही क्या हुई खपत हुई, यानी कि ड्रॉप हुआ। ठीक, तो ये क्वेश्चन था एनसीईआरटी बुक का एग्जाम्पल नंबर 12.7। फिर से इसको देखिए एक बार और वैल्यू चेंज करके देखिए, यहाँ पर वैल्यू चेंज करके देखिए, यहाँ पर 4 ओम की जगह आप लीजिए इसको 1 ओम, है ना, और ये 20 ओम है इसको कर लो आप 10 ओम, इसकी वैल्यू आप चेंज करके बाकी सब क्वेश्चन को ऐसे रहने दो, एक बार इसको करके देखिए, है ना। नेक्स्ट है, फिर से एक बार एक और क्वेश्चन ले लेते हैं समझने के लिए आसानी होगी, है ना, फिर एनसीईआरटी क्वेश्चंस पे आते हैं। तो क्वेश्चन में करना क्या है, एक क्वेश्चन दिया हुआ है, वी हैव टू फाइंड फर्स्ट इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस। इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस मतलब आर इक्विवेलेंट मतलब टोटल रेजिस्टेंस ऑफ सर्किट। तो जो टोटल रेजिस्टेंस है सर्किट का वो हमें मालूम करना है। तो सिंपल है, रेजिस्टेंस दिया हुआ है यहाँ पे R1 30, R2 दिया है 10 और R3 दिया है 200, है ना। तो सिंपल है, 30+10 40, 40+200 कितना हो गया मेरे पास, सबका टोटल कर लेंगे तो कितना हो जाएगा 240 ओम, है ना, ओम लिखना बहुत ज़रूरी है। तो ये हो गया मेरे पास पहले का आंसर, जो टोटल रेजिस्टेंस है या इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है वो सर्किट का है 240 ओम। दूसरा क्वेश्चन पूछा है फाइंड द करंट, करंट पता करना है, वोल्टेज दिया हुआ है, रेजिस्टेंस अभी मैंने निकाल लिया, अप्लाई ओम्स लॉ, ओम्स लॉ वी इक्वल्स टू आई आर इक्विवेलेंट। तो इक्विवेलेंट अभी मैंने निकाला, वोल्टेज हमें दिया हुआ है ना, टोटल वोल्टेज है 5 ओम। तो इसी को मैं सॉल्व कर लेता हूँ कैसे, तो हो गया मेरे पास यहाँ पर वोल्टेज है 5, है ना, और साफ मिल, तो यहाँ पर हो गया 5 वोल्ट। ठीक, और करंट पता करना है, तो करंट हो गया I और रेजिस्टेंस इसके नीचे चला गया, ये हो गया 24। ठीक है, तो ये मेरे पास बना, इसको पूरे को सॉल्व करके भी लिख सकते हैं, इसको यहाँ पे भी छोड़ सकते हैं ना, कोई ज़रूरी नहीं है कि इसको पूरा सॉल्व करना। तो सेकंड क्वेश्चन समझ में आया, बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन की। इसमें पूछा फाइंड द वोल्टेज ड्रॉप, कितनी खपत हुई सिर्फ इसके अंदर, कितनी खपत हुई 10 ओम के अंदर, यानी कि यहाँ पर और यहाँ पर। तो फिर से वही चीज़ लगाएंगे, अब मुझे टोटल करंट मालूम चल गया है, टोटल करंट आया था अभी कितना आया था 5/240, है ना, तो ये था मेरे पास करंट। और टोटल रेजिस्टेंस मुझे मालूम है, टोटल रेजिस्टेंस भी कितना था 240 ओम, तो यहाँ पर था ये एम्पियर में। और उसने पूछा सिर्फ 30 ओम में पता करना है, तो 30 ओम में पता करना है तो क्या हो गया, तो पहले है 30 ओम, है ना, मल्टीप्लाई करंट आर आई, फॉर्मूला है वी इक्वल्स टू आर आई। तो मुझे पता करना है वोल्टेज, तो मैं v1 इसको मान लेता हूँ, ये है v1 v2 और ये मेरे लिए बना v3। तो v1 पता करना है मुझे, तो v1 कैसे मिलेगा, तो v1 का मतलब हुआ इसमें रेजिस्टेंस है 30 और करंट फ्लो जो हो रहा है वो कितना हो रहा है, सेम हो रहा होता है सीरीज में, तो ये हो गया 240, है ना, ये मेरे पास रेजिस्टेंस हो गया। इसी रेजिस्टेंस का हमने क्या किया, यूज़ किया और इसको सॉल्व करने के लिए, और जब मैं इसको पूरे को सॉल्व करूँगा तो मुझे मिल जाएगा v1। ऐसे ही मैं क्या करूँगा, 10 ओम रखूँगा, अगली बार यहाँ 30 जगह रखूँगा 10 और नेक्स्ट रखूँगा 200 यहाँ पर, और वैल्यू करंट की सेम रहेगी। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को करेंगे, तो इस क्वेश्चन को भी आप करिए पूरा फिर से कॉपी में, है ना। नेक्स्ट है, बात करते हैं एनसीईआरटी की बुक के पीछे क्वेश्चन, इसको भी करिएगा, अब ये सिंपल क्वेश्चन है, इसमें दोनों क्वेश्चन जो है एक में डायग्राम बनाना है, है ना। तो पहला क्वेश्चन समझा देते हैं करना कैसे है, ड्रॉ सिस्टमेटिक डायग्राम, एक सिस्टमेटिक डायग्राम बनाना है जिसके अंदर क्या है हमारे पास 3 सेल लगे हुए हैं। तो यानी कि एक सेल लगा हुआ है ऐसा पॉजिटिव नेगेटिव, फिर उसके साथ एक पॉजिटिव नेगेटिव फिर लगा है, एक पॉजिटिव नेगेटिव फिर से लगा है, तो पॉजिटिव नेगेटिव इस तरीके से लगे हैं। और उसके अंदर क्या लगे हैं, 5 ओम का रजिस्टर लगा है, 8 ओम का रजिस्टर लगा है, 12 ओम का रजिस्टर लगा है, तो 3 रजिस्टेंस लगे हैं। तो मैं इसको बनाऊंगा ऐसे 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 और ये कनेक्ट हो गया ऐसे, तो एक सिस्टमेटिक डायग्राम बनाया। उसने बोला कि इसके अंदर एक और चीज़ को लगानी है, वह है की, तो की का जो सिंबल है वो उसको इस तरीके से बनाते हैं और इसके पीछे बनाते हैं डॉट, है ना, ब्रैकेट बनाते हैं और डॉट लगाते हैं। तो ये हो गया हमारे पास की, तो एक बेसिक सर्किट बनाने के लिए दिया हुआ था, ये सिंपल क्वेश्चन है जिससे आपको समझ में आ जाए कि R1, R2, R3 सीरीज में किस तरीके से लगाए जाते हैं। दूसरा यही पूछा हुआ है, रीड्रॉ द सर्किट डायग्राम ऑफ क्वेश्चन नंबर 1, इसी डायग्राम को ड्रॉ करना है। ठीक, और
एमिटर मेजर कितना कर रहा होगा करंट, अगर मैं यहाँ एमिटर लगाता हूँ तो कितना करंट मेजर कर रहा होगा, और पोटेंशियल डिफरेंस पता करना है इसके अक्रॉस में। तो करंट मुझे मिल जाएगा और रेजिस्टेंस मुझे पता ही है, तो मैं वोल्टेज V3 निकाल सकता हूँ सिर्फ इसी के अक्रॉस में, है ना। तो जो अभी क्वेश्चन किया इस क्वेश्चन को भी कीजिएगा, इसको करना कैसे है। इसमें एक चीज़ और पूछिए क्वेश्चन के अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट है इसमें यूनिट की, वो है ये जिसके बारे में हम पहले ही पढ़ चुके हैं, व्हाट वुड बी द रीडिंग ऑफ एमिटर एंड वोल्टमीटर। तो एमिटर और वोल्टमीटर की रीडिंग क्या होगी, तो ये आपको कैलकुलेट करके निकालना है, और हमें मालूम है एमिटर की रीडिंग जो है वो एम्पियर में आएगी, और वोल्टमीटर की जो भी रीडिंग होगी वो होगी वोल्ट में, और ये पैरेलल में कनेक्ट होते हैं और ये सीरीज में कनेक्ट होते हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन को फिर से कीजिए। नेक्स्ट, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस। अगर कुछ भी है सेशन तो हम इस सेशन को लाइव भी ले सकते हैं, मगर अभी पैरेलल नेक्स्ट सेशन में हम पढ़ेंगे पैरेलल के बारे में, तो इससे रिलेटेड असाइनमेंट है वह पहले कंप्लीट कीजिए पूरा और उसको सबमिट कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस।